हाय गाइस, मेरा नाम है बबूल। मैं आपको स्वागत करता हूँ मेरा न्यू ब्लॉग चैनल ओडिशा ब्लॉग लाइव को। तो गाइस, आज हम जा रहे हैं एक जगह। उस जगह में एक वाटरफॉल है। तो गाइस देख सकते हैं, हम वही जगह पर जा रहे हैं। उस जगह पे देखिए कितना नाइस व्यू आ रहा है। तो गाइस देखिए साइड में कितना नाइस व्यू आ रहा है। तो हम वहीं पे ही जा रहे हैं उस जगह पे। तो गाइस वीडियो में बनी रहेगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स चलिए, रास्ते में भी हम हैं। तो हम जा रहे हैं, हम 3 लोग जा रहे हैं। सामने मैं चला रहा हूँ बाइक, तो पीछे मेरा जो दोस्त है वो वीडियो बना रहा है। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना फ्रेंड्स। और हाँ, बेल आइकन को दबाना जरूर मत भूलना गाइस। बेल आइकन को जरूर दबाना फ्रेंड्स। तो चलिए वीडियो में बने रहेगा। तो देख सकते हो आप, और कितना नाइस व्यू आ रहा है। साइड को आप देख सकते हो कितना नाइस व्यू आ रहा है। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो में बने रहेगा। जो मेरा फ्रेंड है वो कैमरा थोड़ा व्हाट्सअप कर रहा है। तो फ्रेंड्स कुछ मस्त सोचना फ्रेंड्स। तो चलिए और देखिए वो कितना नाइस व्यू है फ्रेंड्स, देख सकते हो आप। और हम उस जगह पर जस्ट पहुंचने वाले हैं। तो वीडियो आगे जाके आपको वो जगह मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स वीडियो में बने रहेगा, वीडियो को स्किप मत करिएगा ऐसे। तो फ्रेंड्स चलिए, और मैं अभी हम जा रहे हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो में बने रहेगा। तो फ्रेंड्स चलिए। हाँ फ्रेंड्स, और अभी हम वो जगह के नज़दीक पहुंच गए हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। तो फ्रेंड्स चलिए, और वहाँ भी इधर जो देख रहे हो वो एक होटल है। जो टूरिस्ट यहाँ पे आएंगे वो होटल में, वो उस होटल में रह सकते हैं। तो उस साइड में वो होटल है। तो गाइस देखिए वो एक पहाड़ है, माउंटेन है। तो गाइस देखिए माउंटेन है। मैं चला रहा हूँ अभी गाड़ी। तो चलिए हम उसके अंदर जा रहे हैं। तो गाइस वीडियो को स्किप मत करिएगा। तो गाइस चलिए। तो हाँ गाइस, अभी हम नहा रहे हैं। देख सकते हो वो जो मेरा फ्रेंड है वो अभी नहा रहा है। देख सकते हो आप वो कैसे नहा रहा है। मेरे को थोड़ा सर्दी हो गया है। मैं नहीं नहा रहा हूँ। मेरा फ्रेंड मोबाइल देख सकते हो आ रहा है वाटरफॉल का।